हेलो फ्रेंड्स, प्रदीप इलेक्ट्रॉनिक वर्क में आपका स्वागत है। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, आज हमारे पास एक इंटेक्स कंपनी का जो है होम थिएटर रिपेयर के लिए आया है। इस होम थिएटर में जो प्रॉब्लम है हमारी, वैसे तो हमारा होम थिएटर चालू है। चलिए मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। इसको इस सॉकेट पे लगा लेंगे। तो होम थिएटर हमारा बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसमें जो प्रॉब्लम है, इसके पीछे जो हमारा आरसी सॉकेट लगा रहता है जिसमें हम स्पीकर वगैरह कनेक्ट करते हैं, वो हमारा टूट गया है। और कस्टमर ने बताया कि इसमें जो हम जो सैटेलाइट स्पीकर लगाते हैं उसमें क्लियर आवाज़ नहीं आ रही है। तो चलिए आज हम इसे रिपेयर करेंगे। तो चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, हमारे पास एक जो होम थिएटर है जिसे हमने खोल कर रखा हुआ है। इस होम थिएटर में प्रॉब्लम यह है, होम थिएटर तो हमारा चालू है, बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में है, लेकिन इसका जो ये आरसी सॉकेट है जिसमें हमारे स्पीकर वगैरह कनेक्ट होते हैं, ये हमारा उखड़ कर बाहर निकल गया है। तो कस्टमर ने बताया कि भाई इसे किसी मैकेनिक ने जो है पहले भी इसमें लगाया था, लेकिन ये जो हमारा जो आरसी सॉकेट है ये उखड़ कर बाहर निकल गया है। तो आज हम इसे जो है परफेक्टली यानी प्रोफेशनल तरीके से जो है अच्छे से लगाने वाले हैं। तो चलिए आइए देखते हैं कि हम इसे कैसे लगाएंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, इसमें उस मैकेनिक ने जो है कैसी हालत कर दी है, मतलब कितने सारे जॉइंट कर रखे हैं इसमें। देखिए यहाँ पर कई सारे जॉइंट, कई सारे टेप वेप लपेटे हुए हैं, मतलब बहुत घटिया तरीके से, बहुत बुरी तरीके से जो है इसकी रिपेयरिंग की गई है। तो देखिए हमारा बोर्ड भी जो है वो बराबर कसा हुआ नहीं है, इस टाइप से हिल रहा है। तो हमें जो है यहाँ पर इसका आरसी सॉकेट को फिट करना है यहाँ पर। तो देखिए किस टाइप से, मतलब इसे बिल्कुल उखाड़ कर बाहर निकल गया है ये। तो आज हम इसे जो है परफेक्टली अच्छे तरीके से जो है फिटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम इस बोर्ड को जो है यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें इस आरसी सॉकेट को यहाँ पर लगाना है। देखिए मतलब कैसे भी जुगाड़ उगाड़ करके जो इसे लगाया गया है। तो चलिए जल्दी से मैं इस बोर्ड, अपना जो एम्पलीफायर बोर्ड है, इसे जो है मैं यहाँ से खोल लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल होने वाली है, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और जो हमारे नए व्यूवर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सिलेक्ट कर दीजिए, ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो ये जो हमारा आरसी सॉकेट है, इसको किसी मैकेनिक ने जो है वायर द्वारा यहाँ पर फिट कर दिया था, लेकिन हम जो है कोशिश करेंगे कि जैसे कंपनी से फिट होकर आया था यहाँ पर इस टाइप से, उस टाइप से फिटिंग करने की इसकी कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें जो वायरिंग वगैरह जुड़ी हुई है, जो भी शोल्डर है, इनके साफ़ कर लेते हैं। और ये जो भी गंदे तरीके से जो बहुत सारे जॉइंट्स वगैरह किए गए हैं यहाँ पर, हम कोशिश करेंगे इन जॉइंट्स को भी कम करने की। तो देखिए मनमाना जॉइंट टू जॉइंट बहुत सारे किया कर दिए गए हैं इसमें। तो हम सबसे पहले जो है, तो देखिए यहाँ पर हमारा 3 सॉकेट के लिए जो है यहाँ पॉइंट बने हुए हैं। तो ये वाला जो पॉइंट है हमारा, ये हमारा ऑक्स इनपुट के लिए है, और ये दोनों हमारे स्पीकर के लिए है, लेफ्ट राइट स्पीकर के लिए। तो देखिए हमने इस आरसी सॉकेट के जो है सभी पिनों के ऊपर जो शोल्डर लगा हुआ था उन्हें साफ़ कर दिया है, वायर वगैरह जो भी थे उन्हें सभी हटा दिया है, और सभी पिनों को जो है क्लीन कर दिया है। अब हमें जो है इस सॉकेट को जो है यहाँ पर इस जगह पर लगाना होगा। तो उससे लगाने से पहले जो हमारे होल्स वगैरह हैं इन्हें क्लीन कर देते हैं, ताकि हम इसे लगा पाए। तो देखिए हमने सारे होल्स को जो है क्लियर कर दिया है। अब हम इसमें यहाँ पर इस सॉकेट को लगा देंगे, तो सभी पिनें अपनी अपनी जगह पर लग जाएंगी। तो देखिए सभी पिनें बाहर निकल गई है। अब हम इन्हें जो है सोल्डर कर देंगे, और जो हमारे प्रिंट वगैरह फटे हुए हैं उन्हें भी हम रिपेयर करके ठीक कर देंगे। तो चलिए मैं जल्दी से इन पर सोल्डर कर देता हूँ। तो देखिए हमने सभी जो पिनों को सोल्डर कर दिया है,
अब इसको जो है पेट्रोल या थिनर लेके जो है अच्छे से साफ़ कर देना है, क्योंकि हमारे यहाँ पेस्ट वगैरह लगा हुआ रहता है। तो इसे जो है साफ़ करने के लिए भूलना नहीं है, अच्छे से साफ़ कर देना है। और बोर्ड में कहीं पे और भी पेस्ट वगैरह लगा हो तो उन्हें भी साफ़ कर देना है। तो देखिए किसी मिस्त्री ने जो आईसी चेंज किया तो स्क्रू तक नहीं लगाया है, तो हम यहाँ पे एक स्क्रू लगा देते ताकि हमारी आईसी जो है ख़राब ना हो। अब हमें जो है तो स्क्रू हमने लगा दिया है। अब हमें यहाँ इसे जो है अच्छे तरीके से जो फिटिंग करना है, ताकि हमारा जो है ये बोर्ड जो हिले भी नहीं और जो हमारा आरसी सॉकेट है वो भी सही से जमना चाहिए। हमें कुछ इस टाइप से फिटिंग करना है यहाँ पे। तो देखिए हमने जो ये सॉकेट है इसको अच्छे तरीके से जो है यहाँ पर फिट कर दिया है कुछ इस टाइप से। तो देखिए हमने यहाँ पे जो है मजबूत तरीके से फिट कर दिया है, और हमने चारों तरफ से जो है इससे ग्लू गन से जो है आप चिपका दिया है चारों तरफ से, कि कहीं से हमारा सॉकेट जो है निकल ना पाए, और जो हमारी एयर जो बेस के लिए जो हवा होती है वो भी बाहर नहीं निकलना चाहिए। इसलिए हमने अच्छे से जो है इसे चिपका दिया है। और इसकी जो वायरिंग वगैरह थी, तो देखिए हमने जो पहले किस टाइप से वायरिंग की गई थी, तो हमने कुछ इस टाइप से अच्छे से जो है सभी वायरिंग को कर दिया है इस टाइप से, ताकि जो हमारा जो काम जो है वो अच्छा लगे। तो देखिए हमने सभी वायरिंग को जो है अच्छे से कर दिया है। और इसमें और भी एक दिक्कत थी, और जो दिक्कत थी इसमें जो हमारे जो साउंड जो स्पीकर जो बाहर लगते हैं 4 स्पीकर, तो दोनों चैनल के 2-2 स्पीकर होते, तो दोनों चैनल की हमारी जो आईसी है वो भी ख़राब थी। तो हमने दोनों चैनल की आईसी भी चेंज की है। तो हमने आईसी चेंज कर दी है। तो अब इसके ऊपर जो भी हमारा पेस्ट वगैरह लगा होगा उन्हें हम साफ़ कर लेते हैं। फिर उसके बाद मैं आपको जो है इसे चला कर भी दिखाता हूँ। तो आईसी वगैरह चेंज करते तो हमारा पेस्ट वगैरह रह जाता है यहाँ पर, तो मैं इसे जो है अच्छे से साफ़ कर लेना है। गंदा जो कुछ लोग जो होते हैं जो कि ऐसे ही रख देते, इसे अच्छे से साफ़ नहीं करते, तो हम अच्छे से साफ़ कर देते हैं इसे। तो चलिए अब जो है हम सबसे पहले जो है मैं आपको इसे जो है ऑन करके एक बार चला कर दिखा देता हूँ। फिर मैं आखिरी में आपको जो है इसमें सॉन्ग प्ले करके दिखाऊंगा। तो देखिए यहाँ पर हम एक स्पीकर लगा लेते हैं। तो सबसे पहले नीचे वाले सॉकेट में लगा लेते हैं। तो चलिए मैं अब इसे जो है पावर दे के ऑन करके दिखाता हूँ आपको। लाइन इन। तो देखिए हमारी आवाज़ जो है बिल्कुल क्लियर आ रही है। अब जो है मैं ऊपर वाले सॉकेट में लगा कर दिखाता हूँ आपको, और इसका मोड चेंज करता हूँ मैं। The Bluetooth device is ready to pair. तो देखिए हमारी जो आवाज़ एकदम क्लियर आ रही है। चलिए अब हम इसे फिटिंग कर देते हैं। तो देखिए हमने जो है इस होम थिएटर को कम्प्लीटली फिटिंग कर दिया है। तो देखिए हमने कुछ इस टाइप से जो है सॉकेट को लगाया है यहाँ से कटिंग करके। तो ये सॉकेट जो है हमारा बाहर नहीं आ रहा था, इसलिए हमने यहाँ से थोड़ा थोड़ा कटिंग करके इस टाइप से अच्छे से लगाया है, और हमने सारे स्क्रू लगा दिए हैं। तो चलिए मैं आपको अब जो है चला कर दिखा देता हूँ। तो मैं इस पावर कोड को इस सॉकेट पे लगा देता हूँ। तो देखिए हमारा जो होम थिएटर ऑन हो गया है। तो चलिए मैं इस स्पीकर को यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ। अब जो है हम इसको जो ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लेंगे। तो देखिए हमारा अभी ऑक्स मोड पे है। The Bluetooth device is ready to pair. देखिए हमने ब्लूटूथ मोड पे कर लिया है। तो चलिए अब मैं आपको जो है इसे सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ इसमें। Device is connected successfully. These NCS songs are turning 10 years old in 2023.
free at Sound in 2023. तो देखिए हमारा जो होम थिएटर है वो कम्प्लीटली रिपेयर हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर दीजिए, ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो